إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ رمضان کا بابرکت مہینہ ہمارے درمیان ہے، اللہ رب العالمین کا بے پناہ فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں یہ ماہ مبارک نصیب فرمایا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس مہینے کی برکتوں اور رحمتوں کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین نے اس مہینے کے روزے مسلمانوں پر فرض قرار دیے ہیں اور روزہ اسلام کے پانچ بنیادی ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے جو ہر بالغ مسلمان پر لازم اور ضروری ہے کہ وہ رمضان کے مہینے کے روزے رکھیں۔ روزے رکھنے کا مقصد اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ روزہ اللہ رب العالمین نے ہم سے پہلی امتوں پر بھی فرض کیا تھا اور بالکل اسی طرح ہم پر بھی اللہ نے یہ فریضہ عائد کیا ہے، اور اس کا بنیادی مقصد ہے تقوی، پرہیزگاری۔ تقوی تمام عبادتوں کا نچوڑ ہے، ماحصل ہے۔ ہم متقی بن جائیں، پرہیزگار بن جائیں تو یقیناً کامیابی ہے، دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی۔ تقوی کے بہت سے معنی علماء نے بیان کیے ہیں۔ تقوی کہتے ہیں نیکی کے راستے پر چلنے کو اور برائی کے راستے سے بچنے کو۔ انسان اپنی زندگی میں جتنی بھی بھلائیاں حاصل کر لے، خیر جمع کر لے اور خیر اور بھلائی کے راستے پر چلتا رہے تو وہ تقوی حاصل کر لے گا، اور جو شخص برائی کے راستے پر چلے گا، برائی کو اختیار کرے گا، برائی سے پرہیز نہیں کرے گا، اس کی زندگی تقوی کے خلاف ہوگی اور وہ یقیناً دنیا اور آخرت کے لیے خسارہ ہے۔ امام بیضاوی جو مشہور مفسر ہیں وہ فرماتے ہیں، لعلکم تتقون المعاصی فإن الصوم یکسر الشہوة التي هي مبدؤها كما قال علیہ الصلاۃ والسلام فعلیہ بالصوم فإن الصوم له وجاء، تاکہ تم گناہوں سے بچ جاؤ، کیونکہ روزہ شہوت کو توڑتا ہے اور شہوت ہی سے گناہوں کی شروعات ہوتی ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
जो निकाह न कर सकता हो वो रोज़ा रखने का अहतमाम करे, क्योंकि रोज़ा उसके लिए शहवतों को तोड़ने का ज़रिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जो बहुत मशहूर हदीस है बुखारी और मुस्लिम में, मन साम रमदान ईमान व इहतिसाबा गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बिह। जो शख्स ईमान और एहतसाब के साथ सवाब की नियत से रोज़ा रखेगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुज़िश्ता गुनाहों को मुआफ़ फरमा देता है। ईमान से मुराद ये है कि अल्लाह ताला ने रोज़ा रखने वाले से जिस सवाब का वादा किया है उस पर ईमान रखा जाए, और एहतसाब का माना है सवाब हासिल करने की नियत से रोज़ा रखा जाए। रोज़ा सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक खाने पीने और शहवत से बचने का नाम है। इसी तरह बहुत सारी बुराइयां, मसलन झूठ, गीबत, चुगली, बेईमानी, धोखा, इस तरह की जितनी बुराइयां हैं उनसे इज्तनाब करना भी रोज़े की हालत में ज़रूरी है। और ये एक महीना हम सब की तरबियत के लिए है कि अल्लाह ताला हमारी तरबियत फरमाता है और हमें इस्लाह और सुधार का ये मौका नसीब फरमाता है कि हम अपने अंदर रमज़ान के गुजर जाने के बाद भी इस्लाह की कोशिश करते रहें और अपने आप को ठीक ठाक रखें। क़ाल इब्न हजर रहिमहुल्लाह, मशहूर मुहद्दिस हैं हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी, फरमाते हैं क़ौलुहु ईमाना ऐ तस्दीकम बिवादिल्लाह बिस्सवाब अलैहि व इहतिसाबा ऐ तलबन लिलअज्री ला लिक़स्दिन आखर मिन रियाई व नहवी। फतुल बारी में इस हदीस की शरह में उन्होंने ये बात लिखी है कि ईमान से मुराद रोज़े पर अल्लाह की तरफ से किए गए वादे को सच्चा मानते हुए रोज़ा रखना है, और एहतिसाबन से मुराद उस अजर की तलब करते हुए रोज़ा रखना है, न कि दिखावे और रिया के तौर पर रोज़ा रखा जाए, यानी खालिस अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के लिए रोज़ा रखना है। रमज़ान के महीने में रोज़े के अलावा भी बहुत से नेक काम हैं, खैर के काम हैं, भलाई के काम हैं, जिनमें तिलावत कुरान करीम है, रात को क़याम करना यानी तरावी की नमाज़ पढ़ना, इसी तरह सदक़ा व खैरात करना, गरीबों का ख्याल रखना, ये सब वो आमाल हैं, वो आमाल सालिहा हैं जिन्हें हमें अंजाम देना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, मन काम रमदान ईमानम व इहतिसाबन गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बिह। जो शख्स ईमान और एहतसाब के साथ रमज़ान के महीने में क़याम करेगा यानी तरावी पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसके गुज़िश्ता गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। ये हदीस पूरे महीने के लिए है, मन काम रमदान रमज़ान के किसी हिस्से के लिए नहीं है, बल्कि पूरा रमज़ान का महीना क़याम करना है। कुछ लोगों की जो आदत बन गई है कि 3 दिन या 8 दिन या 6 दिन में उन्होंने कुरान करीम सुना कहीं, और उसके बाद फिर उन्होंने अपने आप को आज़ाद समझ लिया, तो ये नफिल नमाज है, लेकिन इसकी बड़ी फजीलत है कि अल्लाह ताला गुज़िश्ता गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। मौत्ता इमाम मालिक में है, क्या कैफियत थी सहाबा की क़याम के सिलसिले में, उसका ज़िक्र है कि सहाबा कराम जो तरावी पढ़ते थे रमज़ान के महीने में, उसकी क्या कैफियत होती थी। अमर उमर इब्न खत्ताब रदी अल्लाह अन्हु, उबई इब्न काब व तमीम अद्दारी अन यकूमा लिन्नास बिहदा अशरत रकातन क़ाल वक़द कान अल-क़ारिउ यक़रउ बिल-मीन हत्ता कुन्ना नअतमिदु अल-अल-असी मिन तूल अल-क़ियाम व मा कुन्ना ननसरिफ़ इल्ला फ़ी फ़ुरूउ अल-फ़ज्र। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मुअत्ता में इस हदीस को बयान फरमाते हैं
फरमाते हैं कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत उबई इब्ने काब और तमीम दारी रजी अल्लाह अन्हुमा को हुक्म दिया कि वो लोगों को 11 रकात पढ़ाया करें। क़ाला वक़द कान अल-क़ारी यक़रा बिल-मीन, फरमाते हैं कि कारी यानी हाफिज जो क़याम कराता था एक रकत में तकरीबन 100 आयात पढ़ता था। ये कैफियत होती थी 100 आयात पढ़ना। आज के दौर में तो हम परेशान हो जाते हैं, अगर कोई हाफिज बहुत आराम से और तजवीद के कवायद का लिहाज रखते हुए कुरान मजीद पढ़ता है तरावी में तो मुक्तदी लोग परेशान होते हैं और ये तकाजा करने के साथ बहुत देर लगा देते हैं, आप तो थोड़ा जल्दी कीजिए, थकान हो जाती है, ऐसा होता है वैसा होता है। तो आज हम खुद मजबूर करते हैं हाफिज़ कुरान को कि वो जल्दी जल्दी कुरान पढ़े और जल्दी से किस्सा तमाम करके हमें फारिग कर दे। तो मेरे भाई, इससे बेहतर है कि आप ना पढ़ें, अपने घर बैठे आराम से। लेकिन जो आदमी इत्मीनान से पढ़ रहा है उसे पढ़ने दें, और इत्मीनान से पढ़ना ही असल मकसूद है। तो सहाबे कराम का हाल ये होता था कि 100 आयतें एक रकत में पढ़ी जाती थी। हत्ता कुन्ना नअतमिदु अलल इसी मिन तूलिल क़याम, लंबे क़याम की वजह से सूरत यह होती थी कि असा और लाठियों के सहारे खड़ा होना पड़ता था, यानी थकान होती थी खड़े खड़े तो लाठी का सहारा लेते थे सहाबा, हाथ में लाठी लेकर खड़े होते थे। ये सूरत हाल थी क़याम रमज़ान की। वमा कुन्ना ननसरिफु इल्ला फी फुरूअल फज्र, और सुबह फजर से कुछ देर पहले कि उसमें सहरी वगैरह खा लें इतना पहले फारिग होते थे। आज अगर हमारे यहाँ एक घंटा सवा घंटा या डेढ़ घंटा लगता है तो हम लोग परेशान हो जाते हैं। तो रमज़ान के इस महीने में जो यकीनन साल में एक मर्तबा आता है, हमें चाहिए कि हम अपने वक्त को फारिग करें, अपने कारोबार से कुछ वक्त निकालें, कुछ कम उधर घटा दें और अल्लाह ताला की इबादत करते हुए उसको राजी कर लें। सहरी और इफ्तार, सहरी खानी चाहिए। सहरी कब खानी चाहिए? रात के आखिर हिस्से में। ये नहीं है कि आपने 12 एक बजे खाना खाया, थोड़ा सा सड़क पर घूमे और फिर आकर सो गए और पता चला कि फजर की नमाज के वक्त आंख नहीं खुली, 8-9 बजे आँख खुली फिर कदा नमाज पढ़ रहे हैं, तो ये मज़ेदारी की चीज़ नहीं है और ये हकीकत में सहरी भी नहीं हुई। जो बरकतें अल्लाह ने सहरी में रखी हैं वो उसे हासिल नहीं हुई। सहरी के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है बुखारी और मुस्लिम में, हजरत अनस रावी हैं, फरमा तसहरू फइन्न फिस्सुहूरी बरका, सहरी खाया करो इसलिए कि सहरी खाने में बरकत है। मुसनद अहमद में एक हदीस है, हजरत अबू सईद खुदरी उसके रावी हैं, फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्सुहूरु अक्लुहु बरका फला तदऊ, सहरी सरापा बरकत है, सहरी के खाने में अल्लाह ने बरकत रखी है, उसे तर्क न किया करो, उसे छोड़ा मत करो। यानी चाहे आप एक घूंट पानी पी लें, एक गिलास दूध पी लें, 2-4 खजूरें खा लें रात के आखिर हिस्से में फजर से कुछ पहले, तो उस खाने में अल्लाह ताला ने बड़ी बरकत रखी है। और एक और फजीलत भी है, मुसनद अहमद ही की एक रिवायत है, हजरत अबू सईद खुदरी रावी है, फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया فَإِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى الْمُتَسَحِّرِينَ، اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں کے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی فضیلت ہے سحری کھانے والوں کے لیے۔ اور مسلم شریف میں ایک حدیث حضرت عمر بن عاص سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، فضلو فصل ما بين صيامنا
फसलु मा बैना सियामना व सियामे अहले किताब अकलतु सहर। हमारे और अहले किताब के दरमियान रोजे में जो फर्क है वो ये है कि हम सहरी खाते हैं और वो सहरी नहीं खाते थे, तो इस एतबार से सहरी खाया करें चाहे चंद खजूरें ही क्यों ना हो। कितना टाइम होता था नमाज फजर में और सहरी खाने में, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, अन्न नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व ज़ैद इब्न साबित रज़ियल्लाहु अन्हु तसहरा फलम्मा फरगा मिन सुहूरिहिमा قام نبي الله صلى الله عليه وسلم الى الصلاة فصلى فقلنا لأنس كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة قال كقدر ما يقرأ الرجل 50 آية। حضرت زید بن ثابت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ساتھ سحری کا کھانا کھایا, اس کے بعد रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फजर के लिए खड़े हो गए। तो रावी ने हजरत अनस से सवाल किया, ऐ अनस कितनी देर थी, कितना टाइम था खाने में और नमाज फजर के लिए खड़े होने में। वो फरमाते हैं कि इतना वक्फा रहा कि पढ़ने वाले 50 आयतें पढ़ ले। अब आप समझ लीजिए कि सहरी अखीर वक्त में और नमाज बिल्कुल अव्वल वक्त में होती थी, के दरमियान में इतनी देर का वक्फा के पढ़ने वाला 50 आयात की तिलावत कर ले। सहरी में अजान का अहतमाम होना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो मुअज्जिन थे, हजरत बिलाल और हजरत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम। ये नाबीना सहाबी हैं, बहुत जलीलुल कद्र सहाबी हैं। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रात में अजान देते थे, इसे सहरी की अजान कहते हैं, और हजरत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम नमाज फजर की अजान देते थे। अबू दाऊद में हदीस है, नहीं बुखारी और मुस्लिम में ये हदीस है, अन अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अर रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु क़ाल इन्ना बिलालन युअज़्ज़िनु बिलैलिन फकुलू वशरबू हत्ता तअदीना इब्न उम्मी मक्तूम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रावी हैं कि बिलाल रात को अदान देते हैं, कुलू वशरबू खाते और पीते रहो, बिलाल की अदान पर खाना पीना बंद मत करना यहां तक कि अब्दुल्लाह इब्न उम्मी मक्तूम अदान दें। तो फजर की अदान हजरत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम देते थे और सहरी में अदान देते थे हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद बयान फरमाते हैं कि आने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال ان بلالا يؤذن بليل ليوقظ نائمكم وليرجع قائمكم। वो फरमाते हैं कि बिलाल रात को अजान देते हैं ताकि सोने वालों को जगा दें, बिलाल रात में अजान देते हैं ताकि सोने वालों को जगा दें और क़याम करने वाले लौट जाएं। जो लोग क़याम कर रहे हैं, तरावी पढ़ रहे हैं, वो अब अजान पर फारिग हो जाएं और सहरी वगैरह करने में मशगूल हो जाएं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारक में ये निज़ाम था कि सहरी में भी अजान होती थी और सहरी बंद करने के लिए फजर की अजान होती थी और इफ्तार के लिए मगरिब की अजान होती थी। पूरा का पूरा निज़ाम अजान के साथ बंधा हुआ है। अब हमारे यहाँ पता नहीं कोई सायरन बजा रहा है, कोई ऐलान कर रहा है, कोई कुछ और करता है, ये सब बाद की ईजाद हैं, इनसे परहेज करना चाहिए। और सायरन वगैरह तो कई कई इलाकों में काफ़ी काफ़ी देर तक बजते रहते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि उस इलाके में बसने वाले गैर मुस्लिम परेशान होते हैं। उनका क्या है, वो उनको क्यों आप जगा रहे हैं।
दस दस मिनट तक, पांच पांच मिनट तक सायरन बजा रहे हैं, फिर थोड़ी थोड़ी देर में ऐलान कर रहे हैं अब 10 मिनट रह गए हैं, अब 15 मिनट रह गए हैं। भाई सबके पास मोबाइल है, सबके पास टाइम टेबल है, आज का दौर तरक्की का दौर है। रोजा रखने वालों को मालूम है कि आज शहरी किस्त कितने बजे बंद होगी, किस वक्त टाइम खत्म होगा, इसलिए क्यों ये सब होता। एहतियात की जरूरत है। फिर जब दूसरा एतराज करता है कि हमारी नींद खराब कर रहे हो तुम लोग, तो फिर हमें इस्लाम खतरे में लगता है कि इस्लाम खतरे में आ गया, और फिर वो निशाना अजान को भी बनाते हैं। तो बार दफा हम खुद मौका देते हैं एतराज का, तो इससे परहेज करना चाहिए। अब एक मसला है कि आदमी सहरी खा रहा है, सहरी खाते खाते नमाज फजर की अजान शुरू हो गई तो क्या करेगा। कुछ लोगों ने एक मसला मशहूर किया हुआ है कि जब तक अजान हो रही खाते रहो, ये गलत बात है। अजान पूरी हो उस वक्त तक खाते रहो, ये सही नहीं है। हदीस क्या है वो, अबू दाऊद में हदीस है, हजरत अबू हुरैरा रावी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इदा समिया अहदुकुम अन्निदा वल इनाउ अला यदी फला यदाहु हत्ता यक्दी हाजतहु मिन्हु, कि जब अजान की आवाज तुम सुनो और तुम्हारे हाथ में बर्तन हो जिसमें मसलन पानी है या कोई खाना है या दूध है, तो अजान सुनते ही उसे रख मत देना बल्कि पी लेना। मसलन एक आदमी ने पानी का एक घूंट लिया और उधर से अल्लाहु अकबर हो गई, तो उसे कुल्ली नहीं करना, पी जाना। इतनी इजाजत दी जा रही है कि जैसी अजान की आवाज सुनो और तुम्हारे हाथ में अगर खाने पीने का बर्तन है तो उसे रखने के बजाय खा जाओ या पी जाओ। लेकिन इससे ये निकालना मसला कि जब तक अजान हो रही है खाते रहो, तो जान लीजिए रोजा नहीं होगा इस तरह से, क्योंकि वक्त तो खत्म हो गया सहरी का। उस वक्त मामूली सी एक आध सेकेंड की मोहलत दी गई है कि जो हाथ में है उसे पूरा कर लो। पानी का गिलास है, एक घूंट पी लिया, एक घूंट और पी के खत्म करो। लेकिन अजान तक आप पानी पीते रहें, जब तक वो अजान खत्म करे खाना खाते रहें आराम से, इससे रोजा नहीं होगा, इससे परहेज करना चाहिए। वो सिर्फ उसी हद तक मोहलत है जब तक कि आदमी अजान शुरू हुई और फौरन जो चीज हाथ में है उसे थूके नहीं, निगले नहीं, बल्कि निगल जाए, उगले नहीं। इसी तरह इफ्तार है, आपने रोजा रखा और सुबह सादिक से पहले नियत कर ली, अब दिन भर रोजे से हैं, भूखे हैं, प्यासे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का यही हुक्म है कि हमने हुक्म दिया है तुम्हें इतने वक्त तक भूखा प्यासा रहना है, और कुछ और हलाल काम बंद कर दिए। अब जब गुरूब हो जाए सूरज तो तुम्हें इजाजत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, ला यज़ालु नासु बिखैरिन मा अज्जलुल फितरा, मेरी उम्मत के लोग उस वक्त तक भलाई और खैर पर रहेंगे जब तक इफ्तार में जल्दी करेंगे। इफ्तार में जल्दी का क्या माना है, कि वक्त होने से पहले नहीं, वक्त होने के फौरन बाद इफ्तार कर ले, अब इंतजार न करें। और सारे मुसलमानों के यहां एक गुमराह फिरके को छोड़कर ये मुत्तफिका मसला है कि गुरूब होते ही इफ्तार करना है, गुरूब होते ही रोजे का वक्त खत्म और अब इफ्तार करना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान, ला यज़ालुन नास बिखैरिन मा अज्जलुल फितर, मेरी उम्मत के लोग खैर और भलाई पर रहेंगे जब तक वो इफ्तार में जल्दी करेंगे। इसमें आपने गौर फरमाया, इसमें कितनी बड़ी हिकमत है। अल्लाह ताला हमें अपनी फरमाबरदारी की मशक करा रहा है, आदत डाल रहा है कि हम उसके फरमाबरदार बने, उसके नबी की इताअत और फरमाबरदारी करने वाले बने।
जब जो कहा जाए वो करें। हुक्म हुआ सुबह सादिक से लेकर सूरज डूबने तक खाओ पियोगे नहीं, कितनी ही प्यास लगे, गर्मी कितनी ही शदीद हो, भूख कितनी ही लग रही हो, खाना पीना नहीं है। लेकिन जैसे ही सूरज ग़ुरूब हो जाए हमारा हुक्म फौरन खाओ। ये इताअत की आदत डलवाई जा रही है, प्रैक्टिस कराई जा रही है कि तुम हमारा कहना मानना सीखो, और जब तक हमारा कहना मानते रहोगे भलाई पर रहोगे, खैर पर रहोगे, तुम्हें तुम्हारा फायदा है इसमें जब तक हमारी मानते रहो। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसीलिए हमें हुक्म दिया। एक और हदीस है इब्ने खुज़ैमा में सही सनद के साथ, अन सहल इब्ने साद रज़ी अल्लाह अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزال امتي على سنتي ما لم تنتظر بفطرها النجوم وكان النبي صلى الله عليه وسلم اذا كان صائما امر رجلا فاوفى على نشز فاذا قال قد غابت الشمس افطر। نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے कि मेरी उम्मत के अफराद, मेरी उम्मत के लोग उस वक्त तक मेरी सुन्नत पर कायम रहेंगे, मेरे तरीके पर कायम रहेंगे जब तक वो रोज़ा इफ्तार करने के सिलसिले में तारों के निकलने का इंतज़ार नहीं करेंगे। कुछ लोग तारों के निकलने का इंतज़ार करते हैं कि आसमान पर तारा नज़र आएगा तो इफ्तार करेंगे, गलत है ये। आपने फरमाया मेरी उम्मत के लोग उस वक्त तक मेरे तरीके पर रहेंगे, मेरी सुन्नत पर रहेंगे जब तक वो रोज़ा खोलने के सिलसिले में तारा निकलने का इंतज़ार नहीं करेंगे। इज़ा काना साइमन अमर रजुलन, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा रखते तो एक आदमी को टीले पर भेज देते, पहाड़ी पर चढ़ा देते, और वो देखता रहता कि सूरज की क्या कैफियत है। जैसे ही सूरज ग़ुरूब होता वो आवाज लगाता था, अल्लाह के रसूल सूरज डूब गया है, ग़ुरूब हो गया है, आप फौरन इफ्तार फरमा लेते, तारों के निकलने का इंतजार नहीं करते थे। तो यही सुन्नत है मेरे भाइयों के जैसे ही टाइम हो जाए फौरन अजान दी जाए और इफ्तार हो। रोजा रखने वालों से भूल चूक भी होती है। अभी आज पहला रोज़ा है, कल तक दिन में ठंडा भी चल रहा था, गर्म भी चल रहा था, दुकान पर कोई कस्टमर आया उसको चाय पेश कर दी, किसी को ठंडा पेश कर दिया, किसी को कुछ और, तो आदत है दिन में कुछ ना कुछ खा पी लेने की। पहला रोज़ा है, दूसरा है, तीसरा है, इस तरह से आदमी पूरा रमज़ान करता है। तो शुरू शुरू में कभी कभी आदमी भूल जाता है, चाय आई और उसने एक घूंट भर लिया, याद आया अरे रोज़ा है, अब क्या करें, क्या रोज़ा टूट गया उसका। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद करामी हज़रत अबू हुरैरा रावी हैं, फरमाते हैं कि मन अकल नासियन, बुखारी मुस्लिम की हदीस है ये, मन अकल नासियन वहुवा साइमुन फलयुतिम सौमहु फइन्नमा अतअमहुल्लाहु वसक़ाहु। जो आदमी रोजे से है और उसने रोजे की हालत में भूल कर खा पी लिया तो उसे चाहिए कि वो अपना रोजा पूरा करे। जिसने भूल कर खा पी लिया है उसे चाहिए कि वो रोजा मुकम्मल करे। फइन्नमा अतअमहुल्लाहु वसक़ाहु, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको खिलाया है और पिलाया है। अल्लाहु अकबर, भूल कर खाने पीने वाले के लिए फरमाया कि अल्लाह ने उसको खिलाया और पिलाया है, उसे रोजा तोड़ना नहीं चाहिए, रोजा मुकम्मल करना चाहिए, उसका रोजा नहीं टूटा। रोजे की हालत में मुंह में थूक होता है, कभी तो आदमी थूक देता है और कभी उसको निगल लेता है। तो अगर किसी ने थूक निगल लिया है तो क्या रोजा टूट गया? नहीं, रोजा नहीं टूटता है। हज़रत कतादा रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, मुसनद अब्दुल रज़ाक और इमाम बुखारी ने तालीकन इसको ज़िक्र किया है कि लाबा असा अन यज़दरिद अस्साइमु रीक़हु,
रोजेदार अपना थूक अगर निगल लेता है तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, उसका रोजा नहीं टूटता है। इसी तरह रोजे की हालत में उल्टी का होना, उल्टी होने में कब रोजा टूटेगा और कब नहीं टूटेगा, अगर उल्टी अपने आप से हुई है, आपने उसमें कुछ नहीं किया है, अपने आप उल्टी हो गई, तो इससे रोजा नहीं टूटता। लेकिन अगर आमदन आपने उल्टी की है कि आपने हलक में उंगलियां डालकर उल्टी की है जबरदस्ती, तो इससे रोजा टूट जाएगा। इसी तरह सर में तेल लगाने से, आंखों में सुरमा लगाने से, गर्मी की शिद्दत महसूस करने पर नहाने से या सर धोने से रोजा नहीं टूटता। ये सब आसानियां रोजे में हैं। कुछ लोग समझते हैं कि इससे भी रोजा टूट जाता है, तो रोजेदारों को इन मसाइल का ख्याल रखना चाहिए। और एक बात और बड़ी अहम है, वो यह है कि हम अकल हलाल हासिल करने की कोशिश करें, हलाल माल और हराम से इज्तिनाब करें। हलाल माल जो हम अपने जिस्म पर लगाएंगे और अपने पेट में दाखिल करेंगे, उसके नतीजे में दुआएं कबूल होंगी। और अगर जिस्म पर और पेट में हराम का लुकमा जाएगा तो दुआएं कबूल नहीं होती। इसलिए हम मुसलमानों की ये कोशिश होनी चाहिए कि हत्तल इम्कान हराम से बचे, उससे दूर रहें और हलाल रोजी हासिल करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक दे और अल्लाह हम सबको इस माह मुबारक में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत और रियादत की तौफीक दे और अल्लाह हम सब से राज़ी हो जाए, हम सब की मगफरत फरमा दे। अकूलु कौली हादा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।